आदित्य मुद्रा जो है बहुत इजी है। ये जो सूर्य का जो तत्व है उसके बिल्कुल नीचे आप जो फायर का एलिमेंट है यानी अंगूठे को टच करेंगे और हल्का हल्का उसको रब करेंगे। इसके और दो बाकी सारी उंगलियां इकट्ठी हैं, हल्का हल्का इसको रब करेंगे तो इसका फ़ायदा यह है जिन लोगों को बार बार छींकों आने की प्रॉब्लम है, जिनको जो छींकें रुकती नहीं है, उसके कारण जो है नाक में कई बार पानी आ जाता है, जिनको कई बार ऐसी मूवमेंट आती है कि बड़ी एम्बैरेसिंग है, जहाँ पे छींक नहीं मारनी, जहाँ उबासियाँ आ रही हैं, जहाँ आप कहीं मीटिंग में बैठ रहे हो बार बार ड्राउजीनेस सा फील हो रहा है, ऐसे सैडनेस का फील हो रहा है, फीलिंग जो है नेगेटिविटी ज़्यादा है, उन सब को कंट्रोल करने के लिए दिस मुद्रा इज़ वेरी वेरी इफेक्टिव। इवन स्नी आपको छींक आ रही है, आपने इस जगह पे टच कर दिया और रब कर दिया, छींक उसी टाइम रुक जाएगी। उबासी आ रही है, आपको जॉइनिंग का हो रहा है, मन हो रहा है, आप आदि इवन यहाँ टच कर दिया तो आदि आते एकदम अलर्टनेस। ये मुद्रा बेसिकली टू गिव ए अलर्टनेस ऑफ द माइंड और वो आदमी उस प्रेजेंट सिचुएशन में आ जाता है।